कालू भैया, अरे ओ कालू भैया। क्या हुआ चुनचुनी चिड़िया, क्यों गला फाड़कर चिल्ला रही हो? कालू भैया, क्या आप हमारे घोंसले से हमारे अंडे लेकर आए हो? नहीं चुनचुनी चिड़िया, मैं तुम्हारे घोंसले से कोई अंडा लेकर नहीं आया। नहीं कालू भैया, मेरे घोंसले से कल मेरे अंडे चोरी हो गए हैं और मुझे बुलबुल चिड़िया ने बताया कि आप मेरे अंडे लेकर आए हो। कालू भैया, आप मुझे मेरे अंडे वापस कर दो। मेरे पास 2 ही अंडे थे और मेरे अंडों से अब बच्चे भी बाहर आने वाले थे। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, कृपया मेरे अंडे मुझे वापस कर दो। मैं अपने अंडों को लेकर चुपचाप यहाँ से चली जाऊंगी। मैं किसी को नहीं बताऊंगी कि आप मेरे अंडे लेकर आए थे।